वालेकुम जी, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे चैनल से आने वाली तमाम अपडेट्स जो हैं वो आप तक आसानी पहुंच सकें और आप बिना मिस किए उनको अपने अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल कर सकें, यानी उनको देख सकें और उससे आप जो है वो फ़ायदा उठा सकें। तो आज का हमारा टॉपिक है हेयर केयर ऑयल बाय फातिमाज। तो हम इसको जो है अपने टिकटॉक के ऊपर इसकी काफ़ी जो है वीडियोस के थ्रू आपको गाइड किया था, लेकिन बात वही है कि टिकटॉक पे इतनी लंबी वीडियोस जो हैं वो नहीं चल सकती और आपको उस तरीके से बताया नहीं जा सकता। इस वजह से यूट्यूब चैनल को जो है बनाया गया था तो आपको डिटेल से इसके ऊपर गाइड किया जा सके। तो चलिए वीडियो में लंबी करने के बजाय अपने टॉपिक पे बात करते हैं। तो ये देखें, यहाँ पे लिखा हुआ है हेयर केयर ऑयल, ठीक है, यानी कि आपके बालों की तमाम किस्म की हेयर केयर के लिए हेयर केयर ऑयल है। 100% नेचुरल हर्बल ऑयल, ठीक है, यानी कि इसमें किसी किस्म का कोई केमिकल ऐड नहीं है, किसी किस्म की इसमें प्रिजर्वेटिव ऐड नहीं है जो आपके बालों को नुकसान पहुंचाएं या आपके बालों को किसी किस्म का भी डैमेज करें या आपके बालों को जो है वो उल्टा इफेक्ट करें। यानी कि हर्बल प्रोडक्ट का सबसे बड़ी बात ये होती है कि उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, किसी किस्म का आपका जो है वो आपके बालों को प्रॉब्लम नहीं देते हैं। अगर वो असर नहीं करते हैं तो वो आपके बालों को नुकसान भी नहीं पहुंचाते हैं, यानी कि उनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। तो उसके बाद हमने इसके ऊपर मेंशन किया हुआ है फॉर ऑल टाइप्स ऑफ हेयर प्रॉब्लम, यानी कि आपके बालों के किसी किस्म की भी प्रॉब्लम है, यानी अगर आपके बालों के 10 तरह के प्रॉब्लम्स हैं तो ये हेयर केयर ऑयल आपके 10 तरह के बालों के प्रॉब्लम का हल है। यूज़ कैसे करना है, गर्मियों में इस हेयर केयर ऑयल को यूज़ करने का तरीका डिफरेंट है और सर्दियों में इसको हेयर केयर ऑयल को यूज़ करने का तरीका डिफरेंट है। तो चलें हम इसके अगर फ़ायदों की बात करें तो इधर हमने इसके ऊपर मेंशन किया हुआ है विजिबल डिफरेंस इन 2 वीक्स, यानी कि इस हेयर केयर ऑयल को अगर आप 2 हफ्ते लगातार यूज़ कर लेते हैं, 150 ml की बॉटल है ये, विद स्प्रे, ये पंप के साथ आता है जो कि आप आसानी लगा सकते हैं, ख़ुद भी अपने स्कैल्प में अपने बालों के ऊपर मसाज कर सकते हैं। अगर ये लगातार आप 2 हफ्ते के अंदर अंदर इसको यूज़ करते हैं, 2 हफ्ते के अंदर आपके तमाम बालों के प्रॉब्लम के अंदर आपको विजिबल डिफरेंस फील हो जाएगा कि आपका हेयर फॉल रुक गया या आपके किसी किस्म का भी प्रॉब्लम है बालों का, तो वो सब जो है आप खुद नोटिस करेंगे कि आपका जो है तमाम प्रॉब्लम्स बालों के हल हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, इंशाल्लाह ग्रोथ भी इससे होती है। तो चलिए हम इसके फ़ायदों के ऊपर बात करते हैं। सबसे मेजर इसका जो फ़ायदा है, यानी कि सबसे फर्स्ट नंबर पे आता है स्टॉप्स हेयर फॉल। तो हेयर फॉल स्टॉप जो है वो 2 वीक्स अगर आप इस हेयर केयर ऑयल को यूज़ करते रहते हैं तो आपका हेयर फॉल जो है वो स्टॉप हो जाता है। गर्मियों में हेयर फॉल ज़्यादा होता है, वो इस वजह से होता है कि गर्म चीज़ें जो हैं वो हम खाते हैं और बाहर मौसम भी चेंज होता है और अक्सर गर्म ऑयल्स सर पे लगाने की वजह से जो है ना हेयर फॉल स्टार्ट हो जाता है, जो कि इस हेयर केयर ऑयल से बिल्कुल भी नहीं होगा। गर्मियों में इसको यूज़ करने का तरीका वो भी मैं आपको बताऊंगी। क्योर फ्रीजी हेयर्स, यानी कि अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा इकट्ठे रहते हैं, जुड़े रहते हैं, बहुत ज़्यादा जमे हुए रहते हैं, यानी कि बिल्कुल अजीब अजीब इकट्ठे इकट्ठे रहते हैं, फ्रीजी नहीं है, तो ये उसके लिए भी हेयर केयर ऑयल है। उसके बाद आता है रिपेयर डैमेज हेयर। डैमेज हेयर इट मीन्स कि अगर आपने कभी अपने बालों पे कलर करवाया है या कभी आपके बालों ने एक्सटेंसो आपने करवाई है या अगर आपके बालों में कभी कलर केराटिन की वजह से या रिबॉन्डिंग की वजह से या एक्सटेंसो की वजह से या किसी किस्म का भी हेयर डाई आपने ऐसा लिया जिसकी वजह से आपके बाल जो हैं वो डैमेज हो गए हैं, तो ये आपके बालों को जो है रिपेयर भी करता है। फास्टर हेयर ग्रोथ 0.4, फास्टर हेयर ग्रोथ, यानी कि कितनी लड़कियां ऐसी होती हैं जिनके बालों को जो है ना वो सालों साल उनके बालों की ग्रोथ नहीं हो रही होती, उनके बाल लंबे नहीं हो रहे होते और वो चाहती हैं कि हमारे बाल जो हैं वो लंबे हों, उनके जड़ से बाल ही लंबे नहीं हो रहे थे। और अक्सर ऐसा होता है कि एक लेंथ पे जाके उनके बाल रुक जाते हैं और उससे ज़्यादा जो है उनके बालों की लेंथ इंक्रीज़ नहीं होती, तो ये उनके लिए भी है। उसके अलावा अगर हम बात करें 5th पॉइंट की, रिमूव्स बैड पैचेस, यानी कि अगर आपके बालों में कहीं गंजपन आ रहा है, किसी किस्म के आपके बालों के अंदर पैचेस पड़ रहे हैं, आपके बाल वहाँ से ग्रो नहीं करते, तो ये वहाँ से भी बाल को जो है वो ग्रोथ करता है। इसके अलावा 6 पॉइंट्स की अगर हम बात करें, यानी कि पॉइंट नंबर 6 हेयर केयर ऑयल के बारे में, स्प्लिट एंड्स, यानी कि आपके अगर बाल दो मुँहे हो जाते हैं, किसी किस्म से भी आपके बालों के जो एजेस हैं, जो हमारे बालों के एंड्स होते हैं, उनके जो अगर वो दो मुँहे हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं और उनके एजेस जो है वो दो तरफ से फट जाते हैं, उस वजह से आपके जो बालों को है स्प्लिट एंड्स को भी रिपेयर करता है और उसको कंट्रोल करता है। उसके बाद अगर हम 7 पॉइंट की बात करें तो 7 पॉइंट पे आता है हमारा कंट्रोल्स डैंड्रफ। अगर आपके डैंड्रफ जो है बालों में बहुत ज़्यादा है किसी किस्म की भी, मतलब अक्सर ऐसा होता है कि डैंड्रफ की वजह से आपके बालों में पैचेस पड़ जाते हैं, पैचेस पड़ने के बाद आपके हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होता है, जो डैंड्रफ होती है इसकी वजह से भी आपका हेयर फॉल जो है वो हो सकता है, तो आप कोशिश करें कि डैंड्रफ को अपनी कंट्रोल करें। इसके अलावा हाइड्रेट हेयर का मतलब ये होता है कि अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, गर्मियों में ऐसा ज़्यादा होता है, सर्दियों में भी होता है कि आपके बाल जो हैं वो ड्राई हो जाते हैं, आपके बालों को नरिशमेंट चाहिए होती है, तो ये आपके बालों को हाइड्रेट भी करता है।
उसके बाद 9 पॉइंट आता है कि मेक हेयर स्मूथ एंड सिल्की, यानी कि आपके बाल, अक्सर ऐसा होता है लड़कियों के बाल घने भी होते हैं, लंबे भी होते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन उनके बाल फ्रीजी होते हैं और उसके अलावा उनके बाल जो है ना वो स्मूथ नहीं होते, सिल्की नहीं होते। तो वो चाहती हैं कि उनके बाल सिल्की और स्मूथ हो जाएं, इजी मैनेजेबल हों, तो ये उसके लिए भी वर्क करता है। सबसे लास्ट में हम बात करें नेचुरली स्ट्रेटन हेयर, यानी कि अगर कई लड़कियां ऐसी होती हैं जो कि हेयर ऑयल के थ्रू जो है अपने बाल स्ट्रेट कर सकती हैं। ये बहुत कम लोगों को इसका बेनिफिट पता है। अक्सर ऐसा होता है कि हम जब भी हेयर का ऑयल यूज़ करते हैं तो हमारे बालों में जो है वो किसी किस्म का वो फ़र्क नहीं देते हैं, लेकिन आपको हीटिंग टूल से बचाने के लिए हेयर का ऑयल सबसे बेस्ट है। और अगर आप चाहें तो इसको यूज़ करें तो 2 वीक्स के अंदर आपके बाल जो है वो स्ट्रेट हो जाएंगे। तो हमने अब इसके सारे फ़ायदों के ऊपर बात कर लिया। तो ये सारे जो है मैंने यहाँ पे आपको बारी बारी गिनवा भी दिए हैं कि इनके सब ये जो फ़ायदे थे इस हेयर केयर ऑयल के। 2 वीक्स के अंदर अगर आपके बालों के ये तमाम मसले हैं जो कि यहाँ पे मेंशन है, तो ये तमाम मसले आपके बालों के 2 वीक्स के अंदर अंदर हल हो जाएंगे। और मज़ीद जो है आपको फास्टर हेयर ग्रोथ भी मिलेगी इससे। अगर आपके बाल ग्रोथ नहीं करते या किसी किस्म से भी आपके बालों की लेंथ रुक गई है तो वो ग्रो करेगा। चलिए अब हम ये बात करते हैं कि ये आप कैसे बाय कर सकते हैं या इसको लगाने का तरीका क्या है। तो यहाँ पे ये हमने इसका जो समर का जो तरीका है वो नहीं लिखा हुआ, यहाँ पे हमने विंटर का तरीका लिखा है, यानी कि ओवरनाइट आपने इसको लगा के रखना है बालों में। इस पंप के थ्रू जो है आप इसको प्रेस करेंगे तो यहाँ से हेयर ऑयल निकलेगा, तो आप अपने स्कैल्प पे डायरेक्ट लगा सकते हैं। और मसाज करना है अपने स्कैल्प पे। सर्दियों में अगर आप यूज़ करें तो आप इसको ओवरनाइट लगा के रखें। ओवरनाइट लगा के रखने से सुबह आप, लेकिन ये है कि आप इतना ज़्यादा लगा के ना रखें कि आप ओवरनाइट के बाद इसको अगले दिन धोएं ही ना। सुबह उठ के आप इसको वॉश कर लें, अच्छे से शैम्पू से वॉश करें। शैम्पू रिकमेंड भी मैं कर सकती हूँ, अगर हमारे क्लाइंट्स होते हैं उनको मैं कुछ शैम्पू रिकमेंड करती हूँ कि वो कौन से शैम्पू यूज़ करें। तो इसके बाद अगर हम इसको गर्मियों में, जैसे कि आजकल तो जो समर का है वो है सीज़न, तो मैं उसके बारे में अगर आपको गाइड करूं कि आपने इस हेयर केयर ऑयल को कैसे यूज़ करना है। आपने इस हेयर ऑयल को इस तरीके से यूज़ करना है कि आपने 2 से 3 घंटे अपने नहाने से पहले अपने बालों में स्कैल्प से लेके अपने बालों के रूट्स तक, एजेस तक लगा लेना है और अच्छे तरीके से आपने इसको मसाज करना है। मसाज करने के बाद अपने बालों को आपने नॉर्मल सी ब्रेड में इसको बंद कर लेना है, यानी चुटिया बना लेनी है। चुटिया बनाने के बाद आपने उसको बिल्कुल ढीला रखना है। और सबसे बड़ी टिप ये है कि आपने अपने बालों को ऑयलिंग करने से पहले अपने बालों को आपने पहले ब्रश करना है, उनको कॉम्ब करना है, उनके अंदर से सारी उलझनें निकाल देनी है, ताकि जब आप ऑयलिंग करें तो आपका हेयर फॉल ना हो और जाके आप जब नहाएं ऑयलिंग के बाद तो आपका जो बाल हैं वो टूटे नहीं और ना ही डैमेज हो। तो ये बहुत ही बेसिक स्टेप है कि अगर आप ऑयलिंग करते हैं अपने बालों पे तो आपने ऑयलिंग करने से पहले अपने बालों को लाजमी ब्रश करना है, ताकि आपके बाल जो हैं वो किसी किस्म से भी हेयर फॉल मज़ीद होता है अगर आप टैंगल्ड वाले या बालों में, यानी कि बालों में अगर आपके बाल अरकनें पड़ी हुई हैं तो आप उसको इसी तरह जो है वो अगर लगा लेंगे बालों में तो आपका जो प्रॉब्लम हो सकती है, हेयर फॉल इंक्रीज़ हो सकता है, आपके बाल डैमेज हो सकते हैं। तो बेहतर है कि आप पहले कॉम्बिंग करके अपने बालों में तो फिर हेयर केयर ऑयल इस्तेमाल किया करें। उसके बाद जब आप इसको धो लेती हैं, यानी कि अगर आपने शॉवर ले लिया, नहा लिया और उसके बाद आपने इस हेयर केयर ऑयल को अपने बालों में जो है वो लगा के आपको इसको फ़र्क फील हुआ, तो आपने क्या करना है कि अपने बालों को टॉवल ड्राई करके उनको बिल्कुल कॉम्बिंग नहीं करनी। गीले बालों में भी कॉम्बिंग नहीं करते होते, उससे भी हेयर फॉल होता है। आपने उनको नेचुरली ड्राई होने देना है ताकि आपके बाल जो हैं वो किसी किस्म के हीटिंग टूल से भी बच सकें। हर दफ़ा बालों को ड्रायर यूज़ करना ज़रूरी नहीं होता कि अगर आप चाहें कि हमारे बाल जो हैं वो ड्रायर के थ्रू ही जो है वो खुश्क हों, तो ऐसा ना किया करें, अपने बालों को नेचुरली जो है ड्राई होने दिया करें। तो ये हेयर केयर ऑयल की जो डिटेल मैंने बात कर ली, तो ये 150 ml की पैकेजिंग में आता है और 1000 रुपीज़ इसकी प्राइस है। अलॉन्ग विद दिस पंप अगर आप बाय करेंगी तो ये 1050 रुपीज़ का आएगा। पाकिस्तान लाहौर के हर शहर में हम जो है वो डिलीवरी करते हैं। आप किसी भी कस्बे में हम डिलीवरी नहीं करते, वहाँ पे अगर आप सेल्फ़ कलेक्शन लेना चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन ये है कि आप COD कैश ऑन डिलीवरी में आप कहीं भी अपना ऑर्डर प्लेस करवा सकते हैं। और इंस्टाग्राम जो है वो मैं मेंशन कर रही हूँ अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, व्हाट्सएप नंबर भी मेंशन कर रही हूँ, आप कहीं से भी जो है अपना ऑर्डर प्लेस करवा सकते हैं। अगर आप ये वीडियो सर्दियों में देख रहे हैं तो उसका भी तरीका मैंने मेंशन कर दिया, अगर गर्मियों में देख रहे हैं उसका भी तरीका मैंने मेंशन कर दिया। तो इस वीडियो को मज़ीद लंबा नहीं करते, तो होपफुली आपको अपने तमाम सवालों का जवाब इस वीडियो में मिल गया होगा। यूज़ कैसे करना है, इसके बेनिफिट्स क्या हैं और ये हेयर केयर ऑयल की बोतल जो है वो किस तरह, और सबसे मेन बात कि आपकी ये 1 महीने से ऊपर चल जाती है। बहुत थोड़ा सा लगता है
और सबसे बड़ी बात कि जब आप ये अपने बालों में अप्लाई कर लेते हैं तो ये बिल्कुल ग्रीसी नहीं है, यानी कि बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं है, तो वो भी आपको काफ़ी जो है वो मदद देगा। बालों में से अक्सर ऐसा होता है कि ऑयल्स निकलते नहीं हैं, आप काफ़ी ज़्यादा शैम्पू यूज़ करते रहते हैं तो आपके बालों में से ऑयल नहीं निकलता, तो ये ऐसा ऑयल नहीं है, ये फ़ौरन आपके बालों में से जो है वो वॉश हो जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इसकी डिटेल रिव्यू आपको अच्छा लगे हो, तो मेरे चैनल को लाजमी शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। थैंक यू सो मच।